गुड आफ्टरनून, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. टुडे आई एम ऑब्जर्विंग मैनी कैंडिडेट्स इन द कमेंट कॉलम हैज आस्क्ड अबाउट ए फ्रॉड रिपोर्टेड बाय कैनरा बैंक एंड इट्स इम्पैक्ट ऑन वैकेंसीज एंड ज्वाइनिंग. एंड मैनी ऑफ यू हैव रिक्वेस्टेड मी, सर पोस्ट ए वीडियो, क्लियर द मिस्ट एंड टेल अस how it will impact the SBI vacancies, Canara Bank vacancies and other bank vacancies. First of all, some people are reporting a figure of 8,000 crore. But if we go into detail of this news item, the Canara Bank has clarified that the amount that is reported by Canara Bank as fraud is 678 crore and it is fully provided. Fully provided means they have already taken this loss into their books, so it is not going to impact in future. Similarly, State Bank of India figure is just 313 crore and it is also provided. So this is an old case which is now being filed with CBI, but the banks have already made adequate provision for these losses. So when certain accounts become NPA, then investigation goes on. And after investigation, the cases are filed by various agencies. And when cases are filed, sometimes even amount is recovered. So it is per se is not negative news as far as Canara Bank or State Bank is concerned. It is regarding certain accounts that has gone into NPA. And subsequently, bank has found that there are some fraudulent transactions. They have gone to CBI after investigation, case is being filed. But these are older cases. That means the amount involved is already provided for. So as such, it is not going to affect the future profitability of the bank. And in turn, it will have no impact as far as hiring by Canara Bank and State Bank is concerned. So first thing we have to understand, in public sector banks, hiring is dependent on what? Hiring is dependent on retirement in a bank, because you have to fill those vacancies to run the branches. So if in a branch some people are retiring, the bank go for the replacement of these people by new recruitment. Generally, banks are adopting 60% to 80% replacement policy, because as far as public sector banks are concerned, they are reducing their manpower gradually. And the reduction is done through replacement. Means, say if 1,000 people are retiring in an organization, they don't take fresh 1,000 people. They only take 600 fresh people or 800 fresh people. And that's why the recruitment in banking continues. Because every month some people retire. So whatever is the total of 1 year retirement or resignations or any requirement due to business growth, they go for recruitment. So as far as recruitment is concerned in Canara Bank or State Bank, it is unaffected by this incident. And my advice to each one of you is, don't try to, you can say, attach importance to every news item that is coming your way. Many news items will come. These are normal things. Now social media is active. That's why you are getting the same news repeated again and again. But as such, this is part and parcel of system. When you give loan, certain loans will be recovered, certain will remain unrecovered. There may be cases, there may be losses, there may be profits. But recruitment is dependent on retirements and replacement of these retirements. So as a candidate, you should be assured that Canara Bank will continue to recruit, State Bank will continue to recruit. But if they are not recruiting, that it can be due to another reason, not due to this reason. This is what I wanted to clarify. So what is your job? Your job is to prepare for 2021 examinations. Your job is to prepare for already
pending examination of IBPS. Focus on that. Don't divert your energies to such type of news. So I have given you good tools. One is good mock test. Take annual plan. Just at 599 rupees, 12-month access is there, 50 rupees a month. Say you subscribe today, you are having mock test up to December 2021. Good source of current affair, I have advised you. Take that. Then good videos on banking. Watch few videos per day. Don't be affected by any such news items coming. Banks are very robust. They are big organizations. And they will continue to recruit till retirements are there. The years when retirement will come down, recruitment will automatically come down. And that I already told you, after 2023, there will be very less recruitment in banking. But as far as 21 is concerned, 22 is concerned, even in the early part of 23, you will find recruitments in banking. So now you have two more years where you can get good chance to enter into banking. After 2023, it is going to become very, very tough to enter into banking for another 7 to 8 years. Because retirement is slow. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. आज काफी लोगों ने पूछा कि सर एक न्यूज आ गई है केनरा बैंक की, स्टेट बैंक के स्कैम की, उसके बारे में कुछ बताइए, क्या रिक्रूटमेंट पे असर तो नहीं पड़ जाएगा. सबसे पहली बात यह है, कई बार आंकड़े जो है ना बहुत चौंकाने वाले होते हैं. जब हम न्यूज को अंदर पढ़ते हैं तो हमें सच्चाई पता लगती है. अब केनरा बैंक ने बताया कि जो उनका अकाउंट इन्वॉल्व है वो सिर्फ 678 करोड़ का है, 8000 करोड़ का नहीं है. इसी तरह स्टेट बैंक का जो अकाउंट है वो 313 करोड़ का है. और ये पुराना एनपीए अकाउंट है जिसके अंदर ऑलरेडी वो प्रोवाइड फॉर कर चुके हैं. प्रोवाइड फॉर का मतलब है कि वो लॉस ऑलरेडी बुक कर चुके हैं अपनी बैलेंस शीट में, तो फ्यूचर में लॉस नहीं होना. अब तो उसकी इन्वेस्टिगेशन हो गई, इन्वेस्टिगेशन होने के बाद केस फाइल हो गया, केस फाइलिंग के बाद कुछ ना कुछ रिकवरी ही होगी. तो जो रिकवरी होगी वो आने वाले टाइम में बैंक के प्रॉफिट को बढ़ाएगी, घटाएगी नहीं. तो ऐसे कोई भी न्यूज पढ़ के चिंता में नहीं चले जाना. सेकेंडली हमें यह समझना है कि जो इस तरह की घटनाएं हैं ये रेगुलर घटनाएं हैं. कोई एनपीए होएगा, कोई रिकवर होएगा, कोई प्रोविजन डलेगा, ये रूटीन चीजें हैं. रिक्रूटमेंट किस चीज पे डिपेंडेंट है? रिक्रूटमेंट डिपेंडेंट है रिटायरमेंट्स पे. यदि बैंक में रिटायरमेंट हो रही है तो बैंक उन पोस्टों को रिप्लेस करेगा. यूजली 60% 80% की पॉलिसी बैंक अडॉप्ट करते हैं, जिसका अर्थ है कि मान लीजिए एक बैंक में 1000 लोग रिटायर हो रहे हैं तो वो 1000 लोग नहीं लेते, वो 600 लोग लेंगे या 800 लोग लेंगे और उससे काम चलाएंगे. तो इससे क्या हो रहा है, धीरे धीरे बैंकों में स्टाफ कम होता जा रहा है. आप देखते होंगे हर ब्रांच में स्टाफ की शॉर्टेज नजर आती है. उसका कारण ये है कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम सभी बैंक अपना स्टाफ रिड्यूस कर रहे हैं, मगर वो 100% रिड्यूस नहीं कर रहे हैं. अगर एक साल में 1000 आदमी एक बैंक में रिटायर हो रहे हैं तो 600 रिप्लेस कर रहे हैं, 800 रिप्लेस कर रहे हैं. इसीलिए लगातार रिक्रूटमेंट चलती जा रही है. अब जो रिटायरमेंट है 2023 के बाद स्लो हो जाएगी तो रिक्रूटमेंट भी स्लो हो जाएगी या नेग्लिजेबल हो जाएगी. तो जो आपके सामने पीरियड है रिक्रूटमेंट का वो है 2021 और 2022. 2023 के शुरू में थोड़ी बहुत रिक्रूटमेंट हो सकती है, उसके बाद 5-6 साल रिक्रूटमेंट काफी कम होगी बैंकिंग की. ये सच्चाई है. तो हमें ये इन न्यूज आइटम से नहीं होना अफेक्ट, हमें ये होना है कि रिटायरमेंट कितनी होने वाली है, डायरेक्शन क्या है बैंकिंग की. तो 2021 में रिक्रूटमेंट होनी है, आप तैयारी करिए. जो ऑलरेडी प्रोसेस चल रहे हैं वो कंप्लीट होंगे, नया प्रोसेस भी स्टार्ट होगा. आपको अच्छा मॉक टेस्ट मैंने सजेस्ट किया है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, एनुअल प्लान ले लीजिए. 599 में एनुअल प्लान है, 50 रुपये महीने में आपको सारे बैंकिंग, इंश्योरेंस, SSC, रेलवे, इवन इंटेलिजेंस ब्यूरो, ये सारे मॉक टेस्ट मिल रहे हैं आपको. उसको करिए, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट कॉलम में दिए. फिर करंट अफेयर का अच्छा सोर्स मैंने आपको बताया, उसको सब्सक्राइब करिए, उससे पढ़िए मंथली. फिर बैंकिंग की अच्छी मैंने आपको वीडियोस दी हैं, उसको डेली 10 वीडियोस देखिए.
पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, हर न्यूज पे रिएक्ट मत करिए। वैकेंसीज आ रही हैं, आएंगी, पर ज्यादा सालों तक नहीं आएंगी, ये भी हमें मान के चलना है। 21 और 22 हमारे पास 2 साल है जब हम बैंकिंग में एंट्री ले सकते हैं, 23 के बाद बहुत कठिन होने वाला है बैंकिंग में एंट्री लेना। इस साल भी आप देख लेंगे पहले ही कठिन हो गया, वैकेंसीज कितनी घट गई हैं, जो लोगों को लग्जरी थी कि बैंकिंग में जाए ना जाए, अब वो देख रहे हैं कि 2018 से देखो SSC का आपका रिक्रूटमेंट पेंडिंग चल रहा है, कहां पर ज्वाइनिंग हुई है 2019 में बैंकिंग में इंश्योरेंस में, 2020 में कहां ज्वाइनिंग हुई है बैंकिंग में इंश्योरेंस में, अदर सेक्टर में बड़ी नेग्लिजिबल ज्वाइनिंग हुई है, तो नौकरी कहां मिल रही है, ये 2 सेक्टर हैं जो नौकरी दे रहे हैं। तो हमें जो सच्चाई है, जो रियलिटी है, उसको फेस करना है। रेलवे का जनवरी 2019 की इनवाइट की एप्लीकेशन, अभी एग्जाम का फर्स्ट लेग ही कंप्लीट नहीं हो रहा है, अभी आपका दिसंबर में शुरू होगा वो एग्जाम, जनवरी तक कुछ लोगों का होगा, फिर फरवरी मार्च में कुछ लोगों का होगा, फिर कुछ लोगों का अप्रैल मई में होगा, जून तक का शेड्यूल है कि सिर्फ फेज वन कंप्लीट होगा, क्योंकि 1 करोड़ से ऊपर कैंडिडेट है, इतने कैंडिडेट का एग्जाम लेना कोई इतना आसान काम नहीं है। फिर फेज टू होगा, कब जाके ये नौकरी मिलेगी, 2021 के अंत तक मिलेगी कि नहीं मिलेगी, कुछ नहीं पता। अब देखो रेलवे में लोग अप्लाई तो कर रहे हैं पर 19 से अप्लाई करके बैठे हैं, पूरा 19 निकल गया, पूरा 20 निकल गया, 21 में भी अभी फेज वन होगा, फिर फेज टू होगा, कब ये जॉब मिलेगी, आप खुद सोचो। तो जहां जॉब मिल रही है उसकी मन लगा के तैयारी करो ताकि वो नौकरी मिले और आप एम्प्लॉयड हो सके। सच्चाई का सामना करिए और अपनी तैयारी उस हिसाब से करिए। गॉड ब्लेस यू ऑल।